সব লেটেস্ট আপডেট পেতে সাবস্ক্রাইব করুন আমাদের চ্যানেলে আর বেল আইকনে ক্লিক করতে ভুলবেন না। মহাসাগর মেলায় আমাদের পশ্চিমবঙ্গ সরকারের আইএনসি ডিপার্টমেন্টের অফিসাররা, মনোজ পান্থ পিএইচ ডিপার্টমেন্টের এবং ল্যান্ড ডিপার্টমেন্টের, শ্যামল সাঁতরা আমার প্রিয় সাংসদ তৃণমূল কংগ্রেসের পার্লামেন্টারি পার্টির লিডার সুদীপ বন্দ্যোপাধ্যায়, কলকাতা কর্পোরেশনের মেয়র ফিরাদ হাকিম, আমাদের এই গঙ্গাসাগর মেলায় যারা সবচেয়ে বেশি হেল্প করেন, দ্বিবেদী সাহেব ত্রিবেদী থেকে শুরু করে সীতারাম থেকে শুরু করে আরও ওদের সকলে, কমিটির সকল সদস্যবৃন্দরা, প্রেস মিডিয়া, লাইন ডিপার্টমেন্ট থেকে কলকাতা কর্পোরেশন থেকে শুরু করে ফায়ার ব্রিগেড থেকে শুরু করে ডিজাস্টার থেকে শুরু করে হেলথ থেকে শুরু করে বিভিন্ন ডিপার্টমেন্ট, পিডাব্লিউডি থেকে শুরু করে ইরিগেশন থেকে শুরু করে ওয়াটার ডিসপিএ সমস্ত ডিপার্টমেন্ট যারা হেল্প করেন, পুলিশ থেকে শুরু করে যারা 24/7 কাজ করে তাদের সকলকে অনেক অনেক অভিনন্দন জানাচ্ছি। আজকে সবে 8 তারিখ, কিন্তু কন্টিনিউয়াস 8 থেকে 17 তারিখ পর্যন্ত এদের কিন্তু 24/7 কাজ করতে হয়। এবং গঙ্গাসাগর উপলক্ষে যে তীর্থযাত্রীরা আসেন তারাও কিন্তু দীর্ঘদিন ধরে বিভিন্ন জায়গা থেকে আসেন, অনেক দূর দূর প্রান্তে তাদের আবার পৌঁছতে হয়। আর গঙ্গাসাগর মেলার সাথে অন্য মেলার পার্থক্য হচ্ছে, কুম্ভ মেলায় সেন্ট্রাল গভর্নমেন্ট প্রচুর টাকা দেয়, ওটা রেলে কানেক্টেড আছে, রাস্তা রোডে কানেক্টেড আছে দীর্ঘদিন ধরে, কিন্তু গঙ্গাসাগর মেলা একমাত্র মেলা, এত বড় মেলা যেখানে লক্ষ লক্ষ মানুষ আসেন, কুম্ভ মেলা থেকে কম তো নয় বরঞ্চ বেশি, যেখানে প্রত্যেকটা মানুষকে জলপথ দিয়ে পার হতে হয়। ইট ইজ নট দ্যাট ইট ইজ কানেক্টেড উইথ দ্য রোডওয়ে অর দ্য রেলওয়ে, জলপথে পার হতে হয়। সেই জন্যই সকলে বলে যে সব তীর্থ বারবার, গঙ্গাসাগর একবার। গঙ্গাসাগর যারা যায় তাদের জোয়ার ভাটার জন্য অপেক্ষা করতে হয়, তাদের অনেক দূর দূর থেকে আসার পরে স্থলপথে, পরে জলপথে, তারপরে গিয়ে পৌঁছতে হয়। সুতরাং এটা খুব সিরিয়াস ব্যাপার। আর বে অফ বেঙ্গল দক্ষিণ চব্বিশ পরগনার এক প্রান্তিক অঞ্চলে এই গঙ্গাসাগর মেলা, অনেক দূরে, কিন্তু গঙ্গাসাগর মেলা উপলক্ষে লক্ষ লক্ষ মানুষ আমাদের এখানে আসেন, আমরা তাদের ধন্যবাদ জানাই। গঙ্গাসাগর মেলা উপলক্ষে অনেক মানুষের রুজি রোজগার থাকে, কপিলমুনির আশ্রমে সবাই তীর্থ করতে যান, এবং কপিলমুনি আশ্রমের এই আশ্রম আবার কোনো না কোনোভাবে উত্তরপ্রদেশের সাথে কানেক্টেড, সুতরাং বিভিন্ন বিচরণ ক্ষেত্র চলে মেলাকে কেন্দ্র করে। আমি সবাইকে বলবো শান্তি থেকে, ভালো করে শান্তির সাথে এটা করতে, আর কলকাতাতেও যারা থাকে তাদের কোয়ার্ডিনেশন করতে হয় খুব ভালো করে, কোন বাস কখন যাবে, কোন বাস কখন আসবে, কারা কোথার থেকে এলো, কর্পোরেশন পুলিশ থেকে শুরু করে অনেক ওয়াশরুম থেকে শুরু করে অনেক কিছু করে দেয়। যারা সাধুরাও আসছেন, হামারা মিনতি হোগা কি ম্যায় পশ্চিমবঙ্গ সরকার কা ওর সে আর বঙ্গাল কা জনতা কা ওর সে আপ লোগ কো স্বাগত করতি হু, আপ লোগ কো বহুত বহুত ধন্যবাদ অভিনন্দন হ্যায়, বহুত দূর দূর সে আপ লোগ আয়ে হুয়ে হ্যায়। আপ লোগ খালি ইয়াদ রাখিয়ে কি এ শীতকাল হ্যায়, উইন্টার সিজন হ্যায়, এসা কোই আগ কা কাম হাম নেই করেঙ্গে জিসমে আগ লাগ সকতে হ্যায়, হাম দেখেঙ্গে কি হামারা এ মেলা মে জো ভাগ লেতে হ্যায় সব আচ্ছা সে রহে, সুরক্ষিত রহে, ইসকো দেখকে রাখনা হ্যায়। হাম তো আমারা গভর্নমেন্ট কা ওর সে জিতনা কাম গঙ্গাসাগর মেলা কে লিয়ে কিয়া হ্যায় ও জো করতে হ্যায় ও কভি নেই হুয়া। পহলে মেনে দেখা গঙ্গাসাগর তীর্থ মে কুছ নেই থা, লেকিন হামারা সরকার আনে কা বাদ এ 8 সাল মে আপ দেখো জো সমুদ্র মে আপ নাহানে জাতে হ্যায় গঙ্গা কা সাথ সাগর মিলতে হ্যায়, ইসি কে লিয়ে ইসকো গঙ্গাসাগর কেতে হ্যায়, গঙ্গা মাই কা সাথ।
তো ও কানেক্ট কিয়া হ্যায় আপ লোগো নে পুরা হাম উসকো আচ্ছা সে বনা দিয়া হ্যায় কিতনা রুকনে ঠড়নে কা জায়গা বন্দোবস্ত কিয়া হ্যায় কিতনা উধার মে বহুত সারে জায়গা জো আম জনতা লোগ আতে হ্যায় রুকতে হ্যায় যাতে হ্যায় জানে আনে কা বন্দোবস্ত করতে হ্যায় বিনা পয়সা মে হাম পিনে কা পানি ভি দেতে হ্যায় হট ইন্তজাম করতে হ্যায় एक कभी किसी जगह पे इतना अच्छा से काम नहीं होता है, लेकिन आपका पास मेरे को एक ही विनती होगा कि आपका साथ एडमिनिस्ट्रेशन का कोऑपरेशन रहे, और मीडिया का पास मेरे को विनती होगा थोड़ा छोटा छोटा बात लेकर ऐसा कुछ हम नहीं करेंगे जिसमें लाखों लाखों गरीब जनता को कोई गड़बड़ हो सकता है, कोई स्टैम्पेड हो सकता है, कोई खतरे में कोई पड़ते हैं, इसको हमको नजर रखना है। बहुत सेंसिटिव है, जो यूपी से आते हैं उसको लैंग्वेज समझना चाहिए, जो बिहार से आते हैं उसको भी लैंग्वेज अलग है, जो राजस्थान से आते हैं उसको भी उसका अपना लैंग्वेज होता है, बंगाल का लैंग्वेज की बंगाल को लैंग्वेज होता है। तो इसी के लिए हर धर्म हर वर्ण एक साथ में एकता की मिलाकर इसमें काम करना जरूरी है। सबको प्यार देके मोहब्बत देके रिश्ता बना के ये मेला अच्छा से बीते, ये बात पे आप लोगों को ध्यान देने के लिए मेरे को रिक्वेस्ट होगा। पहले एक गंगा सागर एरिया में मेला में तीर्थ कौर था जो टैक्स लेते थे, ये द्विवेदी सुदीप बंदोपाध्याय ये लोग बोलते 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 पहले हम लोग को बोला जब हम लोगों ने पावर में नहीं थे, तब तक हम लोगों ने पावर में आके इसको हम विड्रॉ कर लिया, जो तीर्थ कर इसको हम जिजिया कर कहते थे, टैक्स हम लोगों ने विड्रॉ कर लिया। क्यों? तीर्थ जाति के लिए टैक्स क्यों होगा? ये उसका हॉक है धर्म निभाने के लिए, बिताने के लिए, उसको जाने के लिए। और हम एक काम किया, 9 तारीख से कल से 17 तारीख से तक जो मेला में जाते हैं, चाहे वो आम जनता हो, चाहे बिहार वासी हो, चाहे यूपी वासी हो, चाहे राजस्थान वासी हो, चाहे बंगाल का निवासी हो, चाहे प्रेस मीडिया हो, चाहे ऑफिसर हो, चाहे लाइन डिपार्टमेंट हो, चाहे कोई मजदूर हो, चाहे कोई किसान हो, चाहे कोई नौजवान हो, चाहे कोई माँ बहन हो, सबको लिए कोई इंसिडेंट नहीं हो, ये हमारा कामना है। अगर कुछ भी होते हैं तो हर आदमी के लिए हम 5 लाख करके इंडिविजुअल इंश्योरेंस कर दिया है गंगा सागर मेला के लिए। काल से इसको शुरुआत होगा, आज 17 तक चलेगा, और एक कलकत्ता का भी जो ये जगह में आते हैं उसको भी इसको कवरेज किया है, जो कलकत्ता से भी जाते हैं इधर में। तो इसी के लिए हमारा जो जो बंदोबस्त करना, हम खुद 3 दिन उधर में थे, हमारा एक बुलबुल भी हुआ था, बहुत बड़ा एक हमारा डिजास्टर हुआ था, मैं वो एरिया भी देखने गया था, और साथ साथ में गंगा सागर मेला का जो प्रिपरेशन होता है प्रस्तुति करने के लिए, जैसे कोई ना कोई दिक्कत हो, इसी के लिए मैंने खुद जाते हैं, मेरे को साथ सुदीप बंदोपाध्याय भी थे, हमारा साथ हमारा पुलिस ऑफिसर लोगों भी थे, डिस्ट्रिक्ट मैजिस्ट्रेट भी थे, लोकल एमएलए बंकिम हाजरा भी थे, और सारे बहुत सारे ऑफिसर भी थे, बहुत सारे एनजीओज भी है, हम खुद भारत सेवा संघ में भी गया था, ऐसे ऐसे कपिल मुनि आश्रम में भी मिला था, सबको साथ बातचीत करके जैसे हम लोग अच्छा से काम कर सकते हैं, सबको मदद चाहने के लिए, मदद मांगने के लिए, और गवर्नमेंट का ओर से जो जो करना है ऐसा कोई चीज बाकी नहीं है जिसमें हम लोगों ने ध्यान नहीं दिया है। अभी तो हम कह सकते हैं कि हमारा गंगा सागर मेला में हम जो ध्यान देता है, और कोई मेला में चाहे रुपया रहने दो लेकिन नहीं दे सकता है। और पूरा गंगा सागर मेला में जितना इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट हुआ है, जितना काम हम करते हैं विदाउट मनी में, ये पूरा स्टेट गवर्नमेंट का पूरा खर्चा है। एक खर्चा किसी से हम नहीं लेते हैं, किसी ने हमको एक पैसा भी नहीं देते है, ये पूरा राज्य सरकार का खर्चा है। चाहे पानी भी देता है, ये भी फ्री में देता है, 10 लाख कारी पीएचई का हमारा पानी देना पड़ता है, 4000 बस ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट अरेंज किया है, कितना बार अनाउंस अरेंजमेंट किया है, कितना लॉन्च किया है, हेल्थ से लेके एयर एम्बुलेंस से लेकर, ऐसा कोई जगह नहीं है
जिसको हम छोड़ दिया है, रहने के लिए भी होगला का घर भी हम लोगों ने बना दिया है पूरा। खाली जो घर भाड़ा देता है वो हमारे हाथ में नहीं है, मैं डीएम के बोला देख लेने के लिए बाद में, एक कपिल मुनि आश्रम देते हैं, बाद बाकी पूरा सब चीज हम करते हैं कि पैसा उसका पास जाते हैं, हमारा पास नहीं आते। हम पैसा नहीं चाहते हैं, लेकिन हम इज्जत चाहते हैं, बंगाल का सुनाम हो, सब आदमी हिंदुस्तान से लोग आएंगे, सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा, किसी का कोई दिक्कत ना हो, इसको देखभाल करना हमारा काम है। पूरा हिंदुस्तान से जितना भी आदमी आए, आप सोचो ये आपका ही घर है, आप अच्छा से रहिए, शांति से रहिए, तीर्थ करके आप वापस जाइए शांति से। जल्दी से काम लेने का कोशिश मत कीजिए, ये जल पथ में जाना है, फिर पानी से आना पड़ता है, जाना पड़ता है, पुलिस आपको मदद करने के लिए तैयार है, लेकिन प्लीज याद रखिए कितना आदमी जा सकता है लॉन्च में, बोट में, और देख के तभी पुलिस आपको छोड़ेंगे। इसी के लिए थोड़ा टाइम आपको भी रास्ता में इंतजार करने पड़ेगा। अगर और आदमी चाहते हैं कि हम 30 लाख लोग एक दफे आए, तो आप नहीं कर सकते, तो पीने का तो पानी में गिर जाओगे। आपको थोड़ा आहिस्ता आहिस्ता देखना है, पुलिस आपको मदद करेगा, एडमिनिस्ट्रेशन आपको मदद करेगा, आहिस्ता आहिस्ता ये बात हम द्विवेदी का जो कमेटी है आप लोगों को भी बताती है कि आप भी इसको जब इधर से जितना भी बांस छोड़े ये लोगों को पास एक अपील दे दो, और इसको पास इसको भी बता दो, जैसे कोई दिक्कत ना हो, और माइक में अनाउंस भी कर दो, जैसे आहिस्ता आहिस्ता जाए, आहिस्ता आहिस्ता आए, थोड़ा तो टाइम लगता ही है, इतना कठिन है हमारा ये तीर्थ स्थान, तो कठिन जगह में जाएगा तो हमारा वक्त लगेगा, लेकिन जिंदगी सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट है, इसी के लिए जिंदगी अच्छा से रहे, हम अच्छा से तीर्थ करके अच्छा से वापस जाए, इसको देखना हमारा कर्तव्य है। मैं इन्हीं शब्दों के साथ जो जो ऑर्गेनाइजेशन मेरा को मदद करने के लिए पूरा उसका 24/7 काम कर रहा है, बहुत सारे एनजीओस भी है, बहुत सारे वॉलेंटियर्स ऑर्गेनाइजेशन, बहुत सारे इंडिविजुअल भी है, बहुत सारे क्लब भी है, पूरा रास्ता में जब आदमी लोग जाएंगे आप भी थोड़ा देख लो, किसी का कोई दिक्कत होने से संभाल लो, ये आपका ही अतिथि है, आपका ही घर का आदमी है, और कोई प्रॉब्लम ना हो, ये सबको मदद हम मांगती हूँ, और हमारा ओर से जो भी मदद करना हम करने के लिए तैयार है। मैं इन्हीं शब्दों के साथ मैं आप लोगों को धन्यवाद अभिनंदन करती हूँ, এবং মিডিয়ার কাছ থেকে আমি ফুল কোঅপারেশন খুব চাইব, এই মেলাটাকে পজিটিভলি যাতে মানুষের ভালো হয়, যদি কোথাও কোনো ফিডব্যাক থাকে আপনাদের আমাদের জানাবার জন্য সেটা আমাদের বলবেন, আমরা নিশ্চয়ই দেখে নেব। আপনারা সকলে ভালো থাকবেন, আমি একটা মিডিয়ার টিমও নিয়ে গিয়েছিলাম, তারা ফিরে আসবে কিছুক্ষণের মধ্যে, সুতরাং তারাও নিজেদের চোখে সবটা দেখে এসছে। ভালো থাকবেন, আমি অনেক অনেক ধন্যবাদ জানাচ্ছি কলকাতা কর্পোরেশন, কলকাতা পুরসভা, আইএনসি ডিপার্টমেন্ট, পিএইচই ডিপার্টমেন্ট, ফায়ার ব্রিগেড ডিপার্টমেন্ট, হেলথ ডিপার্টমেন্ট থেকে শুরু করে ইরিগেশন ডিপার্টমেন্ট, আরও অনেক ডিপার্টমেন্ট আছে, পুলিশ, কলকাতা পুলিশ, আমার স্টেট পুলিশ, ওয়েস্ট বেঙ্গল পুলিশ, সাউথ 24 পরগনাস পুলিশ, ডিস্ট্রিক্ট ম্যাজিস্ট্রেট থেকে শুরু করে অল অফিসার্স, এনজিওস, অল অর্গানাইজেশন, সবাইকে বলবো যে আপনারা ফায়ার ব্রিগেড থেকে শুরু করে ডিজাস্টার ডিপার্টমেন্ট থেকে শুরু করে মেডিকেল ডিপার্টমেন্ট থেকে শুরু করে অল, আপনারা সকলে ভালো থাকুন, সুন্দর থাকুন, আর ভালো করে এনজয় করুন, শরীরের যত্ন নিন, সুস্থ থাকুন, দীর্ঘজীবী হন। অনেক অনেক ধন্যবাদ, নমস্কার, নমস্তে, স্বাধীনতা, থ্যাংক ইউ।